दोस्तों, जैसा कि आप लोग को पता ही होगा कि महिंद्रा थार वह गाड़ी है जो कहीं से भी लौट कर आने की हिम्मत रखती है, चाहे वो कीचड़ हो या फिर कुछ और। लेकिन इस गाड़ी का खास बात यह है कि यह गाड़ी स्पेशल ऑफ रोडिंग करने के लिए ही बनाई गई है और ऐसे ही थोड़ी इसको ऑफ रोडिंग का किंग कहा जाता है। लेकिन क्या होगा जब हम लोग इस खूंखार दानव का मुकाबला सभी 4x4 गाड़ियों का बाप कहे जाने वाली ट्रक से करा दिया जाए, क्योंकि इसी ट्रक को लेकर किसी ने एक कहावत कही है कि पूरी जिंदगी सनी से और हाईवे पे ट्रक से बच के नहीं चले तो यह गाड़ी का काम तमाम करने में यमराज का भी परमिशन नहीं लेगी। तो चलो जल्दी से इन दोनों बब्बर शेरों का मुकाबला ही करवा देते हैं। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी मेरी तरह सिर्फ और सिर्फ महिंद्रा थार के दीवाने हो तो वीडियो को जल्दी से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। दोस्तों, आप ही कमेंट करके बता दो कि आखिर इन दोनों बब्बर शेरों में से कौन